So hey you guys, welcome back to my channel. If this is the first time you are watching me on YouTube, hi, my name is Shivani. I create videos related to fashion, beauty, DIY and many more. So today's video is all about vlogging my university where I studied. It's an agriculture university based in Palampur, Himachal Pradesh, and I graduated from there. So yeah, just it's a university tour and aaj mujhe kuch kaam hai college mein and main apni friends ke saath ja rahi hu. So I thought why not to vlog this whole thing. And वैसे भी YouTube पे मेरी university के बारे में कोई भी video नहीं है like tour की. So I thought why not to make the first video of my university tour. So it will be a great fun video. हालांकि मैं पूरी तरीके से shoot नहीं कर पाऊँगी क्योंकि as I said कि मैं कुछ important काम के लिए जा रही हूँ like जो यूनिवर्सिटी के बाद होता है माइग्रेशन एंड ऑल दैट सर्टिफिकेट्स. सो आई एम गोइंग विद माय फ्रेंड्स. सो थोड़ी थोड़ी क्लिप्स होंगी बट मैं पूरी कोशिश करूँगी वॉइस ओवर डालकर आपको समझाने की कोशिश करूँगी. सो आई होप यू विल एंजॉय दिस वीडियो. सो विदाउट अ फर्दर चिट चैट लेट्स हॉप राइट इनटू द वीडियो. बिफोर स्टार्टिंग दिस वीडियो आई वुड लव टू रिक्वेस्ट यू ऑल टू जस्ट सब्सक्राइब डाउन बिलो एंड हिट दैट बेल आइकन नियर द सब्सक्राइब बटन सो दैट यू डू नॉट मिस माई एनी अपकमिंग वीडियो. एंड इसकी जो कॉन्टिन्यूशन वीडियो है वो मैं नेक्स्ट में डालूंगी बिकॉज ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी अगर मैं दोनों वीडियोज इकट्ठे डालूंगी क्योंकि मैं दो दिन कॉलेज गई थी क्योंकि मेरा काम कंप्लीट नहीं हुआ था पहले दिन में. सो आई वेंट आफ्टर टू डेज एंड उसकी भी ब्लॉग है. सो आई थॉट उसे सेपरेट ब्लॉग में रखते हैं बिकॉज ऐसे ये ब्लॉग काफ़ी लंबा हो जाएगा. सो या दिस वन इज जस्ट अ यूनिवर्सिटी टूर ब्लॉग एंड द नेक्स्ट वीडियो इज ऑल अबाउट द फन एंड अ लिटल बिट here and there clips. So I hope you guys will enjoy this video. So yeah, comment down below अगर आपको university tour पसंद आया या फिर आप किसी अलग department का separate video चाहते हैं. So just let me know क्योंकि मैं सारा cover नहीं कर पाई हूँ but still जितना मैं कर सकती थी. So yeah, let me just take you guys with me. So guys, my brother dropped me to the Palampur. So this is the Palampur market and we take shortcut from here. This is the shortcut to our university. And here is my college. This is the College of Basic Sciences. So there are four colleges under Agriculture University, the College of Veterinary, the College of Agriculture, the Basic Science College and the Home Science College. This is the entrance. So on my right side this is block B and this is library and on my left side this is block A. Here we are entering block B. Yahan pe sari labs and professor rooms hain. And here we are entering the library. This is the small library of College of Basic Sciences. Here are my friends. This is the examination hall. And in front of that, this is the environment block. And here is the College of Basic Sciences. And here are my true friends, Vanshika and Akanksha. So this is the rest house. And this is the Home Science College, जिसके आपको छोटी सी झलक दिखी. And here we are going for Agriculture College. This is the long route and this is the horticulture and agroforestry department. This is the Peckham Square and here we are. This is College of Community Science, Home Science, Basic Science, Guest House and University Residence. Yahan par hoga and this is a farm, peach farm. अब हम जा रहे हैं एग्रीकल्चर कॉलेज की तरफ एंड यहाँ पर बॉयज़ एंड गर्ल्स हॉस्टल आपको मिल जाएंगे. बेसिक साइंस का गर्ल्स हॉस्टल नीचे था. दिस इज ऑल फील्ड्स. दिस इज शिवालिक पीजी हॉस्टल फॉर बॉयज. यहाँ से हम आ रहे थे एंड this is the hostel for boys.
एंड दिस इज खेल परिसर SWO एग्रो क्लब. दिस इज द स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स. यहाँ पे सारी गेम्स होती हैं एंड यहाँ पर ऊपर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है एंड दिस इज कैंटीन. दिस इज स्टूडेंट वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन. दिस इज द स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स. उधर जिम है. सो यहाँ पर सारे टाइप्स की गेम्स होती हैं, बास्केटबॉल, बैडमिंटन, टेनिस, सब होता है. एंड यहाँ पर जिम भी है. एंड दिस इज द फोटोज अलग अलग इवेंट्स की. एंड यहाँ पर हमें थोड़ा सा काम था, सो या मैं फोटोज ले रही थी. दिस इज द NCC. एंड दिस इज़ द ऑडिटोरियम. सारे फंक्शंस, फेयरवेल, सब कॉन्वोकेशन वगैरह इसी ऑडिटोरियम में होती है. एंड अभी कोई मीटिंग चल रही है. सो दीज ऑल आर द होस्टल्स फॉर गर्ल्स. एंड अभी हम वेटनरी कॉलेज जा रहे हैं एंड वेटनरी कॉलेज भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के अंडर आता है. दिस इज़ द स्मॉल ग्राउंड एंड यहाँ ऊपर भी हॉस्टल्स हैं. दिस इज़ द वेटनरी कॉलेज. And here we are. So यहाँ पर हमारा काम हो गया है एंड ये सारा वेटनरी कॉलेज है. एंड नाउ वी आर हेडिंग बैक टू आर कॉलेज. सो दिस इज द व्यू. सामने हॉस्टल्स हैं एंड दीज आर द कॉलेज. एंड यहाँ से हम बाहर जा रहे हैं. एंड दिस इज़ द कैंटीन फॉर वेटनरी कॉलेज. यहाँ से हम बस लेंगे एंड देन हम वापस जाएंगे अपने कॉलेज में. सो हियर वी आर बैक एट आर कॉलेज. This is the main entrance, gate 1. So on my right side, these are the hostel for PhD students. And अब हम यहाँ से shortcut लेकर library जा रहे हैं. जब हम veterinary गए थे तब हम सीधे नीचे से आए थे. As you can see here, नीचे वाला रास्ता. And अब हम ये ऊपर से जा रहे हैं. This is the Shankar Bhavan girls hostel. एंड दिस इज़ द कम्युनिकेशन सेंटर एकदम आगे शंकर भवन के. एंड दिस इज़ द लाइब्रेरी. अब हम जा रहे हैं सब इधर से. दिस इज़ द एंट्रेंस फॉर लाइब्रेरी. हमने अपना लाइब्रेरी कार्ड क्लियर कराना था इसलिए हम जा रहे हैं. एंड इस टाइम पे तो चल चल कर हालत ख़राब हो गई है. दिस इज़ द इनसाइड व्यू. यहाँ पर हमें एंट्रेंस करनी पड़ती है. एंड दिस इज़ द एंट्रेंस फॉर लाइब्रेरी. सो यहाँ पर सारी बुक्स का डाटा जो है हमें कंप्यूटर पे मिल जाएगा यहाँ सामने. And you can easily find any book from any row and any shelf easily. And यहाँ पर सारे बच्चे बैठते हैं एंड स्टडी करते हैं. यहाँ पर अंदर कंप्यूटर रूम भी है जहाँ पर आप अगर कंप्यूटर पे काम है तो आप वो भी कर सकते हैं. And this is our last photo shoot in the library, first and last.
एंड यहाँ पर हमारा काम हो गया है. सो वी आर हेडिंग बैक टू आर कॉलेज. सो यहाँ पर फील्ड वर्क होता है एंड आपको रेड वॉल दिख रही होगी, वहाँ तक सारा फील्ड वर्क होता है. सो ये सारी फील्ड्स और एरिया यूनिवर्सिटी का है, एज यू कैन सी हेयर. एंड दिस इज़ द एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक, वहाँ पर सारा ऑफिस का काम होता है. एंड दिस इज़ द लाइब्रेरी, एंड जस्ट लाइब्रेरी के नीचे जैसे आप देख रहे हैं ऊपर साइड लाइब्रेरी है राइट हैंड साइड. एंड दिस इज़ द ग्राउंड, यहाँ पर हमारी काफ़ी अच्छी यादें हैं, हमने एनसीसी का काफ़ी अच्छा पल यहाँ पर स्पेंड किया है. क्या आपको याद आएगी हमारे एनसीसी के रगड़े की? बहुत ज़्यादा. इस ग्राउंड में हुई थी. मुझे बहुत बुरा लग रहा था यार, बाद में देखा ना. मैं बोल रहा हूँ, चलो सो यूजली इस ग्राउंड में आर्मी भर्ती होती है. सो दिस इज द होल ग्राउंड एंड यहाँ पर हेलीपैड ग्राउंड भी है, अगर आपने देखा होगा जस्ट हेयर. एंड यहाँ से हम नीचे उतर रहे हैं जस्ट अबव द ऑडिटोरियम. हम मेन रास्ते पे आ गए फिर से. तो फर्स्ट ईयर वालों की हुई थी वो याद है, हमारी तो रोड पे ही होती थी रैंक सिलेक्शन. मैंने कहा क्या वो सीनियर्स ने रगड़ा दिया था हमें इधर, और हमारी सिलेक्शन इधर हुई थी ऑडिटोरियम के सामने. सीओ सर जो, हाँ, इस पूरे रोड पे हम भागते थे. रोड पे यार वहाँ फ्रंट रोल भी हुआ है, फ्रंट रोल भी हुआ है. हाँ, तब तो मतलब मेरे चलने की मुझे सो हम पूरा व्लॉग चलकर बना रहे हैं एंड अभी तक हालत ख़राब हो गई है. एंड यूजली हमें जब नॉर्मल कॉलेज थे तब इतना ज़्यादा चलना पड़ता था, रोज़ हालत ख़राब हो जाती थी. बट लॉकडाउन की वजह से हम घर पर हैं तो टांगों को रेस्ट है. सो दैट इज़ एग्रीकल्चर, बायोटेक्नोलॉजी, प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स. That is soil science, vegetable science, genetics and plant breeding, and biotechnology, agriculture biotechnology. This is micronutrients laboratory, central instrumentation unit, and this is lecture theater for examination hall. Examination hall for agriculture students. And this is the canteen for agriculture students. And अब हम वापस SWO वाले रास्ते पे आ गए हैं. यहाँ से नीचे आपको ऑरेंज कलर में SWO दिखेगा.